तो भाई साहब करते क्या हैं आप? मैं मेरे हस्बैंड सीईओ हैं शुगर केन एक्सट्रैक्शन प्लांट के। 50 वाला 40 में, 40 वाला 30 में, 30 वाला 20 में। आ जाओ खजाना लूट लो। अरे वाह। और बहन जी आप क्या करती हैं? मैं ये हमारे कंपनी के सारे फाइनेंसेस के चीफ हेड ऑफिसर हैं। 200, 300, 400, 500, 600, 650।